हाय। बहुत लोगों ने मुझसे कफ़ एंड कोल्ड की रेमेडीज़ पूछी है। मैंने यूट्यूब वीडियो में 2 रेमेडीज़ डाल रखी है, होम रेमेडीज़, उसे आप चेक कर लीजिए। और दूसरा, जब आपको सर्दी खांसी होती है तो मेक इट अ पॉइंट कि आप दिन में 2 बार स्टीम ज़रूर लें, अंदर नीलगिरी का तेल डाल के, चाहे अजवाइन डाल के, और स्टीम लेके अपने आप को कवर करके रखें। और बेस्ट दूसरा ऑप्शन है कि आप रेस्ट कीजिए, सोएंगे तो आपकी सर्दी जल्दी ठीक होगी। और मैंने दोनों रेमेडीज़, एक प्याज वाली है और एक अदरक वाली है, वो दोनों ट्राई कीजिएगा, बहुत इफ़ेक्टिव है, आपको बहुत जल्दी रिज़ल्ट मिलेगा। थैंक यू।